हमारा भाई सर भाई ने तो आपसे भी बोला था भाई ट्रैक्टर खींचेंगे महिंद्रा, आपसे भी कमेंट कर दो। तो भाई ज्यादा तो मिले नहीं, 8 खींचने थे, 4 मिले हैं। आपसे भी देख लो हम लोग कर रहे हैं। देख लो भाई, एक महिंद्रा हो रहा, दूसरा भाई, और वो चौथा ट्रैक्टर था। 4 महिंद्रा मिले हैं, इन चारों का दड़ी होगी। अब रेल बनाऊंगा, आपसे भी कमेंट कर दो, इतना जल्दी था। फिर भाई अगली बारी भाई 8 खींचेंगे। अब की बार मिले नहीं भाई, हमारे यहाँ पे बहुत कम मिलते हैं। हर भाई सपोर्ट करो और कमेंट करो भाई।